लोग को दिखाऊंगा सैमसंग M30s का फ्लिप कवर अनबॉक्स। ये कवर का बॉक्स और अभी करेंगे अनबॉक्सिंग, यहाँ पे देख सकते हो। और इस साइड को हम रिमूव करेंगे और रिमूव करने के बाद देखेंगे ये बॉक्स पैक तो बढ़िया है, देख सकते हो नॉर्मली। और इसके साथ ये देखिए लेदर टाइप का दिया है, डार्क लेदर, और ये बहुत मस्त है। ये पहुंच गया है, ये स्क्रैचलेस है और पूरा लेदर है। ये हाथ से गिर जाएगा लेकिन फ़ोन का कुछ नहीं होगा, ठीक है। ले लो नहीं तो फ़ोन टूट जाएगा।